गाम्बिया में भारतीय कफ सिरप पीने से 70 बच्चों की मौत से जुड़े आरोपों में नया मोड़ आ गया है। गाम्बिया ने साफ किया है कि अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई है कि भारत में बनी खांसी की दवा लेने से ही बच्चों की मौत हुई। गाम्बिया सरकार का मानना है कि ऐसे बच्चों की मौत भी हुई है जिन्होंने कोई दवा नहीं ली थी। मरने वालों में कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कोई दूसरी दवा ले रहे थे। जांच में उन दवाओं को ठीक पाया गया, ऐसे में वो अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाए।